पारदी पकड़वे गयो तब हंस हंसनी दो उनकी पाख पारदी को लगी वाकी बुद्धि परस मात्रते निर्मल होइ गई और पारदी ने कही अब मैं वैष्णव होऊ तो भलो सो या भाति हंस हंसनी सदैव करते पाछे दे छुटी भगवत चरनार को प्राप्त भये वैष्णव की संगते बुद्धि निर्मल होते इनको संग हर निष्कर्मो उनको स्वरूप महाअलौक है अने एक सौ निव्यासी वार्ता जी में ते पारधि नित्य लीला ना विश्व कसेनी सो पारधि को परस मात्र ते बुद्धि निर्मल भई वैष्णवशो पूछिए वैष्णव कैसे हुजिए वैष्णवन कही तू श्री गोकुल जाय श्री गोसाई जी के पास नाम पाए आओ ठकरानी घाट पे